आपने गाय तो बहुत सारी देखी होगी, बट क्या आपने मिथुन कभी देखा है? ये देखिए, ये जो दिख रहा है ये है भाई मिथुन। कितना भयानक दिख रहा है ना, कितना खतरनाक दिख रहा है। बड़े बड़े सींग है, भैंस का ही वर्जन है, लेकिन ये थोड़ा डिफरेंट है। अरुणाचल प्रदेश में शादी में पैसे और दहेज नहीं देते। यहाँ पे ये प्यारा सा जानवर जिसका नाम है मिथुन, ये दिया जाता है। जितने ज़्यादा मिथुन होंगे ना, उतनी ज़्यादा ही इज्जत होती है। ये जंगल में फ्रीली घूमता है यहाँ पे अरुणाचल में, और ये घास पत्ते और बैम्बू खा के इतना पावरफुल बनता है। देखिए इसकी बॉडी कितना पावरफुल है।